हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं हिमालय के कफलेट कफ सिरप के बारे में, जो कि सूखी खांसी के लिए आयुर्वेदिक में काफ़ी अच्छा सिरप है। ये आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ एक आयुर्वेदिक सिरप है। हिमालय अपने आप में ही काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, काफ़ी फेमस कंपनी है और उसका कफलेट जो है ये काफ़ी फेमस प्रोडक्ट भी है। ये सूखी खांसी में कफ की समस्या हो, एलर्जी कफ हो, गले में खराश हो, गले में जकड़न जैसी समस्या हो, नाक बंद जैसी समस्या हो, उसमें ये काफ़ी अच्छा ये वर्क करता है। कुछ साइड इफेक्ट इसका खास है नहीं। अगर हल्का फुल्का शो होता है तो नींद आने जैसी समस्या हो सकती है। इसे आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के एडवाइस से आप यूज़ कर सकते हैं खांसी में। काफ़ी अच्छा सिरप है ये। एमआरपी की बात करें तो 115 रुपये में नज़दीकी दवा घर पे आपको मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।